शुभोदय, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। आज का विशेष तुलसी बसली प्लांट। अब आप देख रहे हैं इसकी विशेषता अब आपको बताएंगे हम। ऋषि मुनि द्वारा देह में नकारात्मक शक्ति को दूर करने के लिए सबसे बढ़िया इलाज तुलसी। अब आप देख रहे हैं तुलसी के 3 पत्तों को सुबह के खाने से जितनी भी मनों में दुर्बलता है, मानो नेगेटिव थॉट्स है, अभी जो कोरोना की वजह से हर किसी को बेचैनी हो रही है, सिर्फ 3 पत्ते चुबा के खाने से वो नकारात्मकता दूर रखे पॉजिटिव में तब्दील हो जाएगी, सकारात्मकता बढ़ जाएगी। खास करके कुछ लोगों को खांसी हो रही है, उम्र के हिसाब से बच्चों को खांसी हो रही है, जैसे कुछ चॉकलेट खा लिए या तो कुछ खा लिए, उनको 3 पत्ते 1 नमक कंकर खाने से भी तुलसी से इलाज शिफा मिलेगी। हर कोई झाड़ लगा सकते हैं। ऋषि मुनियों के द्वारा हर घर में इंडियन कल्चर के हिसाब से हर घर में तुलसी की माँ की पूजा की जाती है। इसका विशेष साइंटिफिक रीज़न ये है, इसकी हवा मात्र घर में आने से घर में की जो नेगेटिव एनर्जी पूरी बाहर होकर फ्रेशनेस आता है। इसके लिए हम बहुत खुशनसीब है, सब पेड़ हमें मिल रहे हैं। बस हर कोई आपके घर में पेड़ लगाइए, तुलसी का सेवन कीजिए और आप अच्छे रहिए। धन्यवाद।